जिन पेशेंटों को थायरोसिस स्पाइन पेन की समस्या रहती है तो इसे किस तरह से कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट दिया जाता है। देखिए, एक एक्सपर्ट फिजियोथेरेपी द्वारा देखिए दोस्तों, स्पाइन की समस्या रहती है। देखिए दोस्तों, इस तरह से ट्रीटमेंट दिया जाता है। स्पाइनोथायरोसिस की समस्या रहती है, एक एक्सपर्ट फिजियोथेरेपिस्ट द्वारा। दोस्तों, वीडियो देखकर घर पर ट्राई न करें, ये एक्सपर्ट का काम है जो एक्सपर्ट ही कर सकते हैं। ये देखिए, स्पाइन थायरोसिस ट्रीटमेंट इस प्रकार दिया जाता है।